जय जगन्नाथ व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज हमारे यहाँ पे ब्रेकफास्ट में सूजी का हलवा और पराठा बनाया हुआ गया था जो खा चुके हैं। और इतना कुछ बचा है क्योंकि मॉम की एकादशी है तो उनका लंच भी उसी में हो जाएगा। फिर मैं यहाँ पे आ गई हूँ लंच प्रिपरेशन कराने के लिए। यहाँ पे रोस्टेड सूजी रखा गया है नेक्स्ट टाइम के लिए। और आज मस्टर्ड ग्रेवी बनाने वाली हूँ। ये है सारे सब्जी। यहाँ तेल मेरी गरम हो गया है, इसमें डाल रही हूँ मैं जीरा, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हल्दी, फिर जाएगा हमारा ये मिर्चा और टमाटर। यहाँ टमाटर मेरी नरम हो गया है तो अभी ये मस्टर्ड को मैं मिला रही हूँ इसके साथ। थोड़ा सा सोटे कर लूँगी। अब धीरे धीरे करके सारी सब्जी इसमें मिलाऊंगी। गाइस, मैंने बहुत लोगों को देखी हूँ मसाला होने के बाद आलू या कुछ भी हो मिलाते हैं, लेकिन मैं क्या करती हूँ जब मसाला होने को होता है मैं तभी उसमें आलू ऐड कर लेती हूँ। मतलब ये मेरी कॉन्सेप्ट है कि अगर हम मसाला होते टाइम आलू को देते हैं तो आलू क्या करता है ना, बहुत सारे मसाले को ऑब्जर्व करता है। तो जब हम उस आलू को मतलब खाएंगे तो हमें मसाला का पूरा वो स्वाद आलू में फ़ील हो जाता है। तो उसी कॉन्सेप्ट के हिसाब से ये मेरी कॉन्सेप्ट है। मतलब मैं अपनी एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ। मुझे वो लगता है कि ऐसा करने से आलू सारा मसाला को ऑब्जर्व करता है अपने अंदर, और हम लोगों को उस मसाले की टेस्ट भी आलू को खाने से पता चलता है। कभी कभार आप देखेंगे, एक चीज़ नोटिस करेंगे, कोई कोई मसाले ऐसे होते हैं आलू मतलब ऐसा लगता है कि आलू का स्वाद वैसा ही वैसा है, अगर उसके साथ कोई ग्रेवी मिलाओ तो तब भी जाके उसमें कोई स्वाद है, नहीं तो नहीं। तो इसीलिए मैं यही काम करती हूँ। यहाँ हमारा आलू हो गया है, मसाला भी उसी के साथ हो गया है। अब हम ऐड करेंगे सारे सब्जियाँ, जैसे कि ये बैंगन जो कट करके रखे थे, और ये भिंडी, कैप्सिकम को मैं लास्ट में ऐड करूँगी। उस टाइम मैं नमक थोड़ा सा दी थी सिर्फ आलू के लिए, अभी सारे सब्जी के लिए डाल रही हूँ। यहाँ पे मैंने फ्लेम हाई कर ली है क्योंकि ये सब्ज़ी को थोड़ा सा सौटे करनी थी। अब इसे हाई फ्लेम में मैं डालने वाली हूँ ठंडा पानी। हो गया है फिलहाल। कैप्सिकम को उबाल आते ही मैं डालूँगी, अभी नहीं। बस इसको उबाल आने के लिए छोड़ देते हैं। फ्लेम हाई पे है। चावल हो गया। आज से पापा और मैं खाने वाले हैं, इसीलिए ये छोटा भगोना
क्योंकि भाई का इनविटेशन आज बाहर है कहीं पर, तब बर्थडे पार्टी खाने जा रहा है वो। और भाजी के लिए ये है बरबट्टी, आलू और ये भिंडी। यहाँ पे ग्रेवी में मेरी उबाल आ चुके हैं। इसमें अभी जाएगा कैप्सिकम जाएगा, हो गया है सब्जी मेरी। बस 10 मिनट में निकालूंगी सारी सब्जी को। ग्रेवी भी रेडी हो गया है। शिट, यहाँ पे ग्रेवी मेरी बनके रेडी हो गया है। अब इसको मैं निकाल देती हूँ, फिर बिठाऊंगी भाजी। थोड़ा सा पापड़ भी तल लूँगी, डीप फ्राई कर लूँगी। चावल भी हो गया है। यहाँ पे मैं भाजी बना रही हूँ। पापड़ मेरी डीप फ्राई होकर रेडी है। बस ये भाजी बन जाएगा, फिर लंच प्रिपेयर हो जाएगा। आ गया। आज वो बाहर से खाकर आया है। बारिश होना शुरू हो गया है। आई लो। कौन कहलु कौन कहलु तो मोबाइल नहीं आसा कथा ना, आइसक्रीम गुड़ा तू खाया कथा नुहे ना। तो भाव्या दरकार ना घर गोटे सान भौणी अच्छी चाहिए सी, पार्टी कही मैंने सी अपेक्षा कर काले भाई किसी आण भाई तू ये वो जब भी कहीं से पार्टी से आता है तो मैं उसके पीछे ऐसे ही लगती हूँ। मेरे लिए क्या लाई है, बोल क्या लाया है। खुद खा के आ गया। यहाँ पे मेरी भाजी बनके तैयार। अब हम सब बैठेंगे, सब नहीं, पापा और मैं, क्योंकि मम्मी की आज सैटरडे है, एकादशी है, कल भी एकादशी है। वो चावल नहीं खाएंगे, वो खाएंगे चपाती, चूड़ा, यही सब। पापा और मैं दोनों लंच करने बैठ जाएंगे। हो गया रेडी, चावल, भाजी, मस्टर्ड ग्रेवी और यहाँ पे पापड़। गाइस यहाँ पे देखिए, एक थाली में मैंने सब कुछ ले आई हूँ, ग्रेवी, भाजी, सब कुछ, क्योंकि आज मॉम नहीं है रोकने टोकने के लिए, तो लगा लो शॉर्टकट बुफेट। सीधी सी बात, कौन बर्तन मांजेगा। पापा थोड़ी देर बाद आएंगे खाने और मैं पहले से बैठ गई, क्योंकि मेरे लिए कंप्लेन है यही मॉम के साइड से कि हमेशा कुकिंग के बाद भाग जाती है मोबाइल पकड़ के और आती है बहुत लेट में। पहले खाने बैठ, खाना कंप्लीट कर। तो बैठी हूँ कंप्लीट करने। मुझे ना कभी कभी मॉम को चिढ़ाने में भी मज़ा आता है, लेकिन हाँ, जब वो पिटाई पे आती है तब मैं भाग जाती हूँ उसके सामने से।
क्योंकि वो नहीं देखेगी, बच्चे बड़े हैं क्या है, वो कुछ नहीं देखेगी, मारेगी मतलब मारेगी, छोड़ेगी नहीं वो। ये भगवान सारे मिर्चा मेरे ही पास आ गए हैं, सारा मिर्चा मेरे पास। चलो आपको मैं शाम के टाइम में मिलती हूँ। शुरू हो गया बारिश होना। उस टाइम में थोड़ा धीमी धीमी से हो रहा था, अब शुरू हो गया। हाय गाइस, मुझे आजकल शाम के टाइम में कुछ ज़्यादा ही नींद होने लगा है। अ, मैं आई थी शाम को, वो जो वीडियो इससे पहले है जो हलवा खा रही थी, मैं दिखा रही थी आपको मम्मी पापा कैसे प्रे कर रहे थे, फिर मैं आई थी डिनर प्रिपरेशन के लिए। उस टाइम में वीडियो ऑन की थी, लेकिन एक्चुअल में ऑन नहीं हुआ था। मुझे लगा कि मैंने ऑन कर दी थी, लेकिन ऑन नहीं हुआ था। और भाई ने यहाँ पे चपाती रेडी कर दिया है। वो भी आके मुझे बोल रहा था कि शाम के टाइम में टिफ़िन में तो कुछ शॉर्ट्स ले रही है क्या, चखना और शॉर्ट्स, जिसके वजह से तुझे ऐसे बेवड़े जैसे नींद हो रहा है। तो कोई रिकॉर्डिंग्स मैंने नहीं की है, बस अभी भी नींद बहुत है। कुछ खा के, रोटी सब्जी खा के मुझे सोना है और कुछ नहीं। और चाय आज नहीं हो रहा है, जिसका मैं नहीं दिखा रही हूँ। और यहीं पे आपको ज़रूर आप बोल रहे हो कि सोने के टाइम में सब सोने में, नीलम तुम इतना ये मत करो, अब इतना कष्ट मत करो हम लोगों को शुभ रात्रि बोलने के लिए। तुम्हारी शक्ल हम लोग को बोल दे रही है कि शुभ रात्रि, कुछ कुछ ऐसा सोच रहे होंगे, तो उसके लिए थैंक्स। कोई भी अगर सोच रहा हो तो ऐसा, सब सभी को मेरे जैसे शुभ रात्रि। जय जगन्नाथ।